तो गाइस ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड एक 70,000 रुपीज का कंप्लीट पीसी बिल्ड है। तो किशन सर इसमें क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? ओमकार भाई इसके अंदर हमने यूज किया MSI का कैबिनेट 112R, लेकिन आपको जो चाहिए वो कैबिनेट स्वैप अप कर सकते हो। इंटेल Core i5 12400F सीरीज का प्रोसेसर, उसके अलावा 16 GB की रैम 18:2। इवन आप प्रेडिएटर रैम मैंने यूज किया, आपको जो चाहिए वो ब्रांड स्वैप अप कर सकते हो। इस पीसी के अंदर बेस्ट इन पीसी बोल सकते हो इंटेल की तरफ से आने वाला Arc A770 16 GB VRAM वाला ग्राफिक कार्ड, B760 MSI की तरफ से आने वाला मदरबोर्ड, और इसके अलावा पावर सप्लाई हमने 650 वॉट्स का यूज किया है। इस पीसी के अंदर हमने मेन स्टोरेज, इवन आप WD भी ले सकते हो, इवन आप सैमसंग भी ले सकते हो, सेम प्राइस पॉइंट के अंदर आता है जो है 1 TB के अंदर। ये पूरा ओवरऑल पीसी 70K के अंदर बन जाता है। अगर आपका बजट 5,000 रुपए एक्स्ट्रा है तो आप 13 जनरेशन i5 ले सकते हो। इवन आपका बजट 15,000 एक्स्ट्रा है, आप i7 भी ले सकते हो। आई मीन 70, 75 एंड 90,000 में ये बेस्ट इंटेल बेस्ड पीसी रहेगा। ओके तो गाइस अगर कोई कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो सुपर कंप्यूटर्स एंड लैपटॉप्स को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो।